अस्सलाम वालेकुम। तुसी देख रहे हो कुकिंग एंड क्राफ्ट विद ब्रेड देसी। अज असी बनाएंगे बारबीक्यू स्टाइल फिश। मैं तुहानू इंग्रेडिएंट्स चेक करना। दो फिश असी लेन, ये रो फिश है, इन्हों तुसी साफ करके इस तरीके नाल कट ला लेने। और तकरीबन ये 2 to सवा 2 किलो फिश है। मीडियम साइज़ की फिश मैं लिया, छोटे साइज़ दी। तो इन्होंने पहला सब तो पहला तुसी ये काम करना है कि पानी विच ना 10 मिनट वास्ते रख देने। ये तुसी पानी विच सब तो पहला फिश की स्मैल खत्म करने वास्ते तुसी विनेगर पा के तकरीबन नमक 2 या 3 टेबल स्पून तुसी नमक इहदे पा दिओ। और थोड़ी जी अजवाइन इहदे पा दिओ, तकरीबन 1 टेबल स्पून। और इस फिश नूं तुसी इहदे विच 10 मिनट वास्ते डिप कर दो। असल नमक नूं तुसी मिक्स कर लो अच्छे तरीके नाल और इहदे विच इहनूं डिप कर दो। इनू असी इस तरीके नाल विचों कटिंग करके ना ते कट ला ले, इनू इस तरह खोल ले, क्योंकि बारबीक्यू तो बनेगी इस वास्ते इहदे पीस नहीं कीते। तुसी चाहो तो इहदे पीस भी कर सकते हो। सब तो पहला इनू 10 मिनट वास्ते असी इहदे च डिप कर देना। नाल ही तुसी ये जिहड़ी इमली है तकरीबन 2 to 3 टेबल स्पून इनू भी तुसी पानी इहदे च पानी ऐड करके इनू अच्छी तरह मिक्स करके इनू भी रख देना 10 मिनट वास्ते। जी 10 मिनट हो गए इसनूं असी हुण पानी चों कढ लिया। हुण इहदे पर असी इनू वॉश असी कर लिया, साफ कर लिया। हुण जिहड़ी इमली असी रेडी की इहदे चों सीड कढ लेने असी, ये सारी तैयार है पेस्ट। इमली हुण असी इहदे पर ला देंगे फिश पर। इनू तुसी दोनों फिश पर इस तरह इमली पा देनी और इसके कट विच कोशिश करनी है कि अच्छी तरह इमली जिहड़ी है ना वो चली जाए। इमली असी इनू ला दी है। हुण इसनूं तुसी 10 मिनट वास्ते रख दिओ और नाल ही असी मसाला इसका तैयार कर लवांगे। जिंजर गार्लिक पेस्ट है, इनू मैं योगर्ट दे विच बनाया है। तकरीबन 100 ml योगर्ट है, जिहदे विच मैं 2 टेबल स्पून जिंजर एंड गार्लिक पेस्ट पाया। इहदे तुसी 2 टेबल स्पून सुक्का धनिया पा लो, 1 टेबल स्पून हल्दी पा लो, जीरा 1 टेबल स्पून पा लो, सुरख मिर्च 1 टेबल स्पून पा लो। तुसी कुटी हुई मिर्च जिहड़ी है ये भी 1 टेबल स्पून पा लो तुसी इहदे च। और ग्रीन चिली जिहड़ी है वो तो मैं पेस्ट बनाया, ये भी योगर्ट दे विच ही बनाया है। ये भी तुसी तकरीबन 3 टेबल स्पून ये भी ऐड कर लो। हुण इसनूं तुसी अच्छी तरह मिक्स कर लो। तुसी अपने टेस्ट के हिसाब नाल इहदे च ज़्यादा या घट कर सकते हो। नमक जिहड़ा वो भी असी इहदे च फिलहाल 1 टेबल स्पून पासा, अगर तुसानू ज़्यादा चाहिए है अपने टेस्ट के मुताबिक तुसी वो पा सकते हो। अचार मसाला भी तुसी इहदे च 1 टेबल स्पून अचार मसाला पा दो, गोश्त मसाला, अचार गोश्त। और तकरीबन 2 टेबल स्पून
ਕੁਕਿੰਗ ਆਇਲ ਵੀ ਪਾ ਦਿਓ। अच्छी तरह मिक्स हो गया। फिश जी है उन्होंने भी तकरीबन 10 मिनट हो गए सानू रखे। हूँ असी इनू मसाला सारा वो उपर फिश उपर ला देंगे। एक एक फिश में तुम चुक के ये पर अच्छे तरीके ये कट विच इन आउट सारे पास अच्छी तरह मसाला ला दो। मसाला इसमें लग गया। दोनों फिश रेडी करके ना तो उपर क्लिंग फिल्म मैं पा दी है। इनू तुसी ओवरनाइट मैं इनू रखांगा फ्रिज मैरिनेट होने वास्ते। तुसी अगर ओवरनाइट रख दो तो अच्छा टेस्ट आता है, अदरवाइज तुसी कम से कम 4 to 5 आवर रखो बिफोर कुक। हम असी बारबेक्यू रेडी कर लेने। ये फायर लाइटर है, ये अगर ईजी है, अगर अग नूं जलाने वास्ते जल्दी तुम पा लो। कोयले में पा ले, हूँ कुछ जगह तो फायर लाइटर पा लो। ये किसी और पा आग जला लीए। हूँ कोयला रेडी होने का इंतज़ार करने जो सही कोयला पक जाए, उस तो बाद फिर असी उपर फिश ग्रिल करना। ग्रिल में उपर रख सकते हो, क्योंकि जो साफ करना है गर्म होकर सही साफ हो जाती है। बाद साफ कर सकते हो, क्योंकि गर्म होकर ही सही साफ आती है। कोयल साडा रेडी हो गया जी। हूँ ग्रिल साफ कर लेने ऑयल ला के। गर्म हो जाए तो इजी साफ कर ला के मेटल वायर ब्रश इजी साफ। रेडी हो गया। फिश नूं असीं कढ़ लिया फिर चों। हुण असीं इस फिश नूं मसाला रेडी है। फिश इस तरह तैयार है। इनू इस तरीके नाल तुसीं बंद कर लो, ये ला कर लॉक कर दो और फिर ये पर
चिकन भी नाल थोड़ा रेडी किए असीं, ये भी असीं नाल ही रख देंगे। ये रेसिपी भी तुसीं चेक कर सकते हो। कोयला तैयार है, इस वास्ते मैं नाल चिकन भी कर रहा। फिश की तुसीं नाल नाल इहदी साइड चेंज करते रहो, जल्दी कुक हो जाती है वैसे। इन्हों फ्लिप करके देखें, रेडी हो रहा है बस। नाल नाल चिकन को भी फ्लिप कर लो। फिश हूँ साड़ी बिल्कुल रेडी हो गई है। देखिए तुम दोनों साइडों हूँ इन्हों डिश आउट करके चेक करना मतलब। बारबीक्यू फिश साड़ी तैयार है जी, बहुत ही ज़बरदस्त बनी है। इन्हू तुसीं ज़रूर ट्राई करो। तो नाल ही तुहानूं चिकन भी दसने आ, इसका भी असीं नाल वीडियो च लिंक दिते है, भी तुसीं चेक कर सकते हो। तो बहुत ही नाइस दोनों चीज़ां बनियां। फिश स्पैशली तुसीं ज़रूर ट्राई करो। इन्हू लाइक करो, शेयर करो, कमेंट्स करो एंड साडा चैनल सबसक्राइब करो। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।